किलोमीटर चल के 5-10 रुपए। भगवान, कैसे कोई इतनी गरीबी, ये अपनी जान पे खिलवाड़ करके कोई कैसे पानी बेच रहा है। ये छोटे छोटे। स्वदेश एक मूवी है शाहरुख खान की, शायद आपने देखी होगी। उसमें भी ऐसे एक छोटा सा बच्चा आता है, पानी बेचता है। वो 2004 या 5 की मूवी थी, आज 2026 है और हालत बिल्कुल वही ट्रेन, वही लोग दूर दूर 3-3 किलोमीटर से आके पानी बेच रहे हैं। और इतनी कड़कती हुई धूप में बेचारी उस बच्ची को देखिए। ये बच्ची अभी हमें वहां मिली थी उस गांव में। उस बच्ची को देखिए, उसकी तरबियत इतनी खराब है, उसकी हालत इतनी खराब है कि वो स्कूल जाने के बजाय आज यहाँ पर पानी का कुप्पा लेकर पानी बेचने के लिए मजबूर है और अपने घर में रोजी रोटी थोड़ी आ पाए उसको चलाने के लिए मजबूर है।